ଆପଣ ମାନେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଯେ ଦୀର୍ଘ ବର୍ଷ ଧରି ଓଡ଼ିଶାରେ ଆଇନ ଶୃଙ୍ଖଳା ପରିସ୍ଥିତି ଭୁଶୁଡ଼ି ପଡ଼ିଲାଣି। ଏଠି ସାଧାରଣ ନାଗରିକଠୁ ଆରମ୍ଭ କରି ମହିଳା, କୃଷକ, ଦଳିତ, ବଞ୍ଚିତ, ଆଦିବାସୀ ସମସ୍ତେ ଏକ ପ୍ରକାରର ଭୟଭୀତ ଅବସ୍ଥାରେ ଅଛନ୍ତି। ଆପଣଙ୍କର ମନେଥିବ ଯେ ରାଜ୍ୟର ଗୃହ ରାଷ୍ଟ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ କିଛିଦିନ ତଳେ ଓଡ଼ିଶା ପୋଲିସର ମୁଖା ଖୋଲିଦେବାର କିଛିଦିନ ପରେ ଓଡ଼ିଶାରେ ଯେଉଁ ଅଭାବନୀୟ ଘଟଣା ଘଟିଲା, ଦିନ ଦ୍ୱିପହରରେ ରାଜ୍ୟର ଜଣେ ପ୍ରମୁଖ ରାଜନୈତିକ ବ୍ୟକ୍ତି କ୍ୟାବିନେଟ୍ ମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ଦିନ ଦ୍ୱିପହରରେ ପୋଲିସ ବିଭାଗର ଜଣେ ଅଧିକାରୀ ହତ୍ୟା କରୁଛନ୍ତି, ତା ପୁଣି ସର୍ବସମ୍ମୁଖରେ ଦିନ ଦ୍ୱିପହରରେ। ଏଇଥିରୁ ସ୍ପଷ୍ଟ ଜଣାପଡ଼ୁଛି ଯେ ଓଡ଼ିଶାରେ ଆଇନ ଶୃଙ୍ଖଳା ବ୍ୟବସ୍ଥା କ'ଣ, ଏ କଥା ଆମେ କହୁନାହୁଁ। ସରକାରୀ ଦଳର ଗୃହ ରାଷ୍ଟ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ପୋଲିସର ଅବସ୍ଥା କ'ଣ, ପୋଲିସ କ'ଣ କରୁଛି, ପୋଲିସର ମୁଖା କ'ଣ, ତା ସେ ଖୋଲି ଦେଇଛନ୍ତି। ଏବଂ ଦୁର୍ଭାଗ୍ୟର କଥା, ଏବେ ଗୋଟେ ବିଚିତ୍ର ପ୍ରଥା ପ୍ରଚଳିତ ହୋଇଛି ଓଡ଼ିଶାରେ ଯେ ପୋଲିସ ଆଉ ଏଫଆଇଆର ରଖୁନାହିଁ। ପୋଲିସକୁ ହାଇକୋର୍ଟ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେଲା ପରେ ପୋଲିସ ଏଫଆଇଆର ରଖୁଛି। ସବୁବେଳେ ପୋଲିସ ଅପେକ୍ଷା କରୁଛି ଯେ କେତେବେଳେ ହାଇକୋର୍ଟ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେବେ, କେତେବେଳେ ବିରୋଧୀ ଦଳ ଏ କଥାକୁ ଯେକୌଣସି ଘଟଣା କି ଅଘଟଣର ସ୍ୱର ଉଠାଇବ, ତାପରେ ଯାଇକରି ପୋଲିସ ଏଫଆଇଆର ରଖୁଛି। ଯଦି ସବୁ କ୍ଷେତ୍ରରେ ହାଇକୋର୍ଟ ଇଣ୍ଟରଫିୟର କରିବେ, ତାହେଲେ ଏଠି ସରକାର ରହିବାର ଆବଶ୍ୟକତା କିଛି ନାହିଁ। ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଥିବେ ଏବଂ ମନେ ବି ଥିବ ଆପଣମାନଙ୍କର, ଏ ଘଟଣା ବେଶୀ ପୁରୁଣା ନୁହେଁ, ଭାରି ଚର୍ଚ୍ଚିତ ଘଟଣା, ଯେ ମାହାଙ୍ଗା ମର୍ଡ଼ର କେସ୍ରେ ସେ ସମୟର ଜଣେ ପ୍ରଭାବଶାଳୀ ବ୍ୟକ୍ତି ଏବଂ ମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ସମ୍ପୃକ୍ତି ଥିବାର ସନ୍ଦେହ ପ୍ରକଟ କରାଗଲା। କୁଳମଣି ବରାଳଙ୍କ ତରଫରୁ ସେହି ପ୍ରଭାବଶାଳୀ ମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ନାଁରେ ଏଫଆଇଆର ଦର୍ଜ କରିବା ପାଇଁ ପୋଲିସ ଷ୍ଟେସନ ଯିବା ଫଳରେ ପୋଲିସ ଏଫଆଇଆର ଗ୍ରହଣ କରିନଥିଲା ଏବଂ କୋର୍ଟଙ୍କ ଇଣ୍ଟରଫିୟରାନ୍ସ ପରେ ପୋଲିସ ତଦନ୍ତ କରିବାର ବାଟ ଦେଖାଗଲା। ଏ କଥା ମଧ୍ୟ ମାନ୍ୟବର କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ ମଧ୍ୟ ଏକଥା ସ୍ପଷ୍ଟ କରିଛନ୍ତି। ଖାଲି ସେତିକି ନୁହଁ, କୋର୍ଟ କଲ୍ ଡିଟେଲ୍ସ ମାଗିଥିବା ପରେ ମଧ୍ୟ ପୋଲିସ ଦେଲା ନାହିଁ, ପୋଲିସ ତାକୁ ରଖିଦେଲା। ଯେ ପ୍ରକୃତରେ ସମ୍ପୃକ୍ତି ରହିଛି କି ନାହିଁ ତା ଜାଣିବା ପାଇଁ କୋର୍ଟ କହିଲେ ତାଙ୍କ କଲ୍ ଡିଟେଲ୍ସ ଦିଅନ୍ତୁ, କିନ୍ତୁ ଓଡ଼ିଶା ପୋଲିସ ସେ କଥା ମଧ୍ୟ ଦେଲା ନାହିଁ, ତାକୁ ଚପେଇଦେଲା। ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହେଲା, ଆନନ୍ଦ ଟୋପେଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁରେ ପୋଲିସ ମଧ୍ୟ ଏଫଆଇଆର ନେଲା ନାହିଁ। ସେଠି ମଧ୍ୟ କୋର୍ଟ ପୋଲିସକୁ ଭର୍ସନା କଲେ ଯେ ତୁମେ କାହିଁକି ଏଫଆଇଆର ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ କରିବ ନାହିଁ। ଜଣେ ଯୁବତୀ ମଧ୍ୟ ଯୌନ ଉତ୍ପୀଡ଼ନର ଶିକାର ହେଉଥିବା ଫଳରେ ସିଏ ମଧ୍ୟ ଯାଇକରି ଅଭିଯୋଗ କଲେ, ପୋଲିସ ଏଫଆଇଆର ରଖିଲା ନାହିଁ, ସେଠି ମଧ୍ୟ କୋର୍ଟ ଭର୍ସନା କଲେ। ଆପଣଙ୍କର ମନେଥିବ କିଛିଦିନ ତଳେ କେନ୍ଦୁଝର ଜିଲ୍ଲାର ଆନନ୍ଦପୁର ବିଧାୟକ ପ୍ରଭାବଶାଳୀ ପୁଅଙ୍କ ନିର୍ଦ୍ଦେଶରେ ଗୋଟେ ଦଳିତ ପିଲାକୁ ଗୁଳି ମରାଗଲା, ଯେଉଁ ବ୍ୟକ୍ତି ଗୁଳି ମାରିଛି ସିଏ ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କ ନାଁ ନେଲା, ତଥାପି ପୋଲିସ ତାଙ୍କୁ ଆରେଷ୍ଟ କରିବା ଦୂରର କଥା, ତାଙ୍କୁ ତଦନ୍ତ ପରିସରଭୁକ୍ତ ମଧ୍ୟ କଲା ନାହିଁ। ତ ଏଥିରୁ ଗୋଟେ କଥା ସ୍ପଷ୍ଟ ହେଉଛି, ପୋଲିସ ଏଫଆଇଆର ଗ୍ରହଣ କରୁନାହିଁ। ଏଭଳି ଏକ ଘଟଣା ଘଟିଛି, ଆପଣଙ୍କର ମନେଥିବ ଅଗଷ୍ଟ ମାସ ତିରିଶ ତାରିଖରେ ଆନନ୍ଦପୁରର ପଞ୍ଚାୟତ ସମିତିର କାର୍ଯ୍ୟକୁ ଆନାଲିସିସ୍ କରିବା ପାଇଁ ଏକ ବୈଠକ ଡକାଇଥିଲା। ଆମ ପାଖରେ ଯେଉଁ ଭଦ୍ର ମହିଳା ବସିଛନ୍ତି, ସିଏ ହେଉଛନ୍ତି କେନ୍ଦୁଝର ଜିଲ୍ଲାର ଜୋନ୍ 3 ନମ୍ବର ଜୋନ୍ର ଜିଲ୍ଲା ପରିଷଦ ସଭ୍ୟା। ମିଟିଂରେ କ'ଣ କାମ ହେଇଛି କ'ଣ ନ ହେଇଛି ଆଲୋଚନା ହେବନି ତ ହେବ କେଉଁଠି, ତେଣୁ କାମର ସମୀକ୍ଷା କରିବା ପାଇଁ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରୁଛନ୍ତି ଜିଲ୍ଲା ପରିଷଦ ସଭ୍ୟା, ସେତେବେଳେ
भागीरथी सेठी सेठाकार विधायक प्रभावशाली विधायक ए भद्र महिला कदर्ज भाषा रे गाली गुलज कले मारी दबार धमक देले तुमे एठी बसिबार अधिकार नहीं बोली कहिले जणे जनप्रतिनिधि समीक्षा बैठक रे लोकंक कथा उठेबनी तो कोठे उठेबो तांकु से सभारो बाहर करी दिया गला बाध्य होई असीमा मिश्र जाकि आनंदपुर पुलिस स्टेशन ने एफआईआर देले दुर्भाग्य कथा जे पुलिस तांको एफआईआर ग्रहण कला नहीं नकरिबा पछरे कारण रही शासक दल विधायक ना एमने तो शासक दल विधायक हूँ नेता हूँ मंत्री हूँ सांसद हूँ जी भी होने एगेन्स्ट एफआईआर ने ना तेणु तक एफआईआर को आनंदपुर पुलिस स्टेशन ग्रहण कला ना एवं असीमा मिश्र सेठ फेल होलापर एसपी केउंझर एसपी पाखक गले एफआईआर दवापाई लिखित भाव में जड़े अपेक्षा कले जड़े तथापि कौन फल मिलला ना पुलिस स्टेशन रु फेरलापर एसपी एसपी फेरलापर डीजी डीजी पर मानवाधिकार एमती जिते अच्छी संस्था महिला आयोग सबु संस्था को जाई अभिजोग कलापर कौन सुफल मिलला ना कि एफआईआर कहीं भी ग्रहण कले ना बाध्य असीमा मिश्र हाई कोर्ट को द्वारस्थ हेले हाई कोर्ट को हस्तक्षेप फल पुलिस एफआईआर ग्रहण कला मुं को पूर्वर जो तमाम घटना मान सब कही से घटना मानक पुलिस एफआईआर ग्रहण करना जहाँफल हाई कोर्ट हो कि माने जिला कोर्ट हो हस्तक्षेप करने को पड़ी ए क्षेत्र में जड़े जनप्रतिनिधि आ जड़े विधायक द्वारा अपमानित तो हे मारिदबार धमक पाइबे तापे जड़े निर्वाचित महिला जिला परिषद सभ्या एफआईआर नहीं कि जिबे पुलिस जदि तांको एफआईआर रखिबनी ताले आपण कहिबे काकु एवं कोर्ट को इंटरफेरेंस परे हाई कोर्ट को इंटरफेरेंस परे एबे तांकर एफआईआर को ग्रहण करा जाय छि घटना घटीतिला अगस्त 30 तारीख रे एफआईआर को रखा गला एबे तमें आप भावतु केवल एफआईआर टे रखापी जो 5 मास 6 मास लगे तदंत कड़े जादंत कौ भाई भाव हो पुलिस कहीं एफआईआर रखुना कौटी ना कौटी लगुच्चे पुलिस उपरे होम डिपार्टमेंट रे मंत्री अच्छा कंट्रोल ना जहाँफल पुलिस डिपार्टमेंट बेलगाम हो जाए तार कारण हूँ से विभाग रे थिबा मंत्री खोद मुख्यमंत्री बोध हुए बेसहारा हो जाती जहाँफल पुलिस बेलगाम हो जा पुलिस बेलगाम हम एफआईआर ग्रहण करना साधारण लोक एफआईआर ग्रहण करूँगा जड़े जनप्रतिनिधि एफआईआर ग्रहण करनी जड़े मर्डर आक्यूज अच्छी तार एफआईआर ग्रहण करना जड़े मर्डर केस्रे संपृक्त अच्छी ता केस ग्रहण करना से कोर्ट को इंटरफियर करने को पड़ो सब क्षेत्र में कौन आसिक हाईकोर्ट कोर्ट इंटरफियर कले जाने एफआईआर रजिस्ट्रेशन करेंगे आपको निर्देश दे किए प्रथम कथा हूँ पुलिस रे साहस आसला कौटू एवं कहीं एफआईआर रजिस्ट्रेशन करनी ये वर्तमान सबुठ विड़म्बनार कथा पुलिस हत्या कर साधारण लोक एफआईआर ग्रहण करना जनप्रतिनिधि कथा शुणना जदि कौन जगार जना पड़ा कि ये शासक दल विधायक मंत्री सांसद कहीं भी संपृक्त अच्छा ताल से एफआईआर ग्रहण करना भाई शासन केमती चलो ये सबुठ बड़ प्रश्न तेणु पुलिस ये मनमानी नक साधारण जनता सहित फ्रेंडली व्यवहार करी आटलिस्ट एफआईआर तो ग्रहण करू पुलिस को दायित्व दि जाइए लोक सुशासन जगेब से सुरक्षा दब पुलिस के कह जाए आपको मारदेव ताक मारदेव जा जदि रक्षक ये भक्षक हम आप कहे क्या कहे मूल कथा सबू बेले कोर्ट इंटरफियर करेंगे कोर्ट निर्देश देवे हाईकोर्ट निर्देश क्रमे एमाने रखिबे ये भली शासन व्यवस्था अंतत पक्षे ओडिशा रे चलिबो नाही पुलिस को सब कथा को सीरियसली नहीं तत्परतार सहित जनसाधारण हूँ कि से जननेता हूँ समस्त एफआईआर को ग्रहण करने को बाध्य सबुबले कोर्ट इंटरफियर करें ना कि कोर्ट निर्देश दे पारे ना ये चिंताधारू
एभली एक मानसिकतार अंत पक्षे ओडिशा पुलिस मुक्त हवा दरकार एवं अनुरोध करी अनुरोध करी मुख्यमंत्री जी गृह विभाग दायित्व अच्छा आखि बुझी चुपचाप नई डिपार्टमेंट को तुरंत इंस्ट्रक्शन दिंतु जो मैंने एफआईआर देवाई आसआईआर ग्रहण करने कोठी ना कोठी तांको भीतर बोधे भय अच्छी से एफआईआर ग्रहण करूना कोर्ट के निर्देश को अपेक्षा करम पाखे जो असीमा मिश्र अच्छा जहाँ सहित स्थानीय विधायक खराब व्यवहार प्रदर्शन करने सहित विभिन्न गाड़ी गुलज कर सीए अच्छा वास्तविक घटना से मध्य आपन को कहे सहित कौन घटी असीमा मैडम कह जो दिन ए प्रकार अप्रीतिकर परिस्थिति घटिला तापर मु आसिकी आईआईसी पाखे जिते बड़े द्वारस्थ हेली जिते बड़े थाना को आसिले एफआईआर देवाई एफआईआर रखी नथिले सी पाखापाखी मु तापरे कलेक्टर को भेटिली एसपी को भेटिली कोठी मते फल मिली नथिला एफआईआर टा भी सेमाने रखिले नाही तापर मु डीजी को पाखकु भी आसीथिली जे ओडिशा प्रदेश रो सर्वोच्च आईन विभाग रो सर्वोच्च जहाँ को आम मानुचे द्वारस्थ भी हेली से कौन सी प्रकार पदक्षेप नहीं ने मत जमी लगुच केवल आईनटा शासक दलपाई अच्छी एवं मत यकार अनुभव होड़शा प्रदेश रे भी जो अच्छी आम महिला आयोग हो मानवाधिकार हो ए सब प्रकार व्यवस्था केवल शासक दलपाई अच्छी मत से गोटे लेटर भी कौटू आसनी कौन सीठू कौन सी प्रकार मत कौन प्रकार सुफल मिलना कि कहीं करने चेष्टा भी किसी करनातापुर मु हाइकोर्टर द्वारस्थ हेली पखापाखी छमास परे एफआईआर करा जाऊँ तो मत न्याय मिले केदी मोपाई यहाँ हो पारे मुझे जनप्रतिनिधि ये जेडपी मेम्बर होने साधारण लोक मान अवस्था कौन हो आनंदपुर गोटे प्रकार ओडिशा प्रदेश मुख्य जी माननीय मुख्यमंत्री महोदय को भी मुझे जनवाक चाहूँगी आज प्रेस मध्यम आनंदपुर अंचल बोधे से गणतंत्र शासन नहीं राजतंत्र शासन चलुची पर अनुभव कारण थाना तार कम करूनी सेठिकार कलेक्टर तर कम करूना एसपी तर कम करूना तेल अन्न मैंने बचे केमी जे शासक दल से केवल न्याय मिले से केवल बचार अधिकार अच्छी से मैंने केवल समाज से जगह तिष्ठिकी रे जदि गणतंत्र रक्षा करा चिंता करा प्रदेश मुख्यमंत्री ताले आनंदपुर प्रति ध्यान दिंतु सेठी जो राजतंत्र चलुची से गणतंत्र को आने पर चेष्टा करूँ सेठिकार विधायक आदौ से महिला मानी के महिला मान को सम्मान सहित देखुना आड़शा प्रदेश मुख्यमंत्री कहते माँ मान को सम्मान कथा गाँ को कम माँ को सम्मान नारा दौंती यही प्रकार माँ मान को सम्मान दि जाए यही प्रकार भरा सभार कौन महिला एमती असम्मानित कराए तापर तर थाना अधिकारी मैंने एफआईआर को भी रखे ना आगामी दिन में आनंदपुर यही प्रकार स्थिति जदि रुहे साधारण जनता मानक बचा कष्टर हेबी मुभव करुच्ची आनंदपुर जो कम को लेकिन ये प्रकार कथा उठिला विधायक चाहूंट सेठी जिते प्रकार कम आसूची जो कम भी हो सरकारी कम से सब तर पैतृक कम पर यह प्रकार कार्यशैली अच्छी आगामी दिन में अपेक्षा रखी एवं तो एफआईआर हाइकोर्ट को निर्देश रहला किंतु आगामी दिन में तदंत केमी हम जो थाना अधिकारी मोर एफआईआर रखी नथिले से आगामी दिन में तदंत ठीक करे कि ना मत से भी गोटे प्रकार संदेह होदंत ठीक हो दोषी को दंड मिलू मु यही अपेक्षा आगामी दिन रखी मीडिया रो बंधु मान को समस्त भाई मान को मु हाथ जोड़ी के अनुरोध करुची आगामी दिन में तदंत ठीक हो बोली आपण माने भी टिके ध्यान देबे।